बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम फ्रेंड खैर खैरियत से होंगे। रियाद हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खां से। तो मेरे भाई दिखा रहा हूँ आपको आज माशाल्लाह बड़े खूबसूरत और वीआईपी क्वालिटी वाले बकरे दिखा रहा हूँ। जो आज बकरे हैं ये 30 बकरे दिखा रहा हूँ आपको। इन 30 बकरों का आपके साथ रेट भी शेयर करूँगा। प्योर राजनपुरी हैं और बैक कैमरे से भी दिखाऊंगा। ये फ्रंट कैमरे से मैं आपको दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह बकरे ज़बरदस्त हैं, क्वालिटी वाले हैं और मुंह से 2 दांत हैं और हैं भी कस्सी बकरे। सीज़न लगाने के लिए तो सबसे बेस्ट हैं ये। जो भी भाई ख़रीदना चाहे तो रब्ता नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। आप इन नंबरों पे हमें कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। और लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है, बाईपास चौक, जमपुर रोड। फार्म का नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म। आप यहाँ आ भी सकते हैं। कार्गो के लिए अगर ऑर्डर करने हैं तो कार्गो भी आपको आपके घर तक मिल जाएगी। माशाल्लाह भारी वेट वाले बड़े बकरे हैं और ये सारे माशाल्लाह कुर्बानी के लिए तैयार हैं। जो भी भाई सीज़न लगाना चाहे तो इसको लाजमी ख़रीदे और मिस ना करे, क्योंकि अब जो बकरे जिस रेट पे आपको मिल रहे हैं 15 या 20 दिन के बाद इनका रेट और होगा। लेकिन फ़िलहाल जो इनका रेट है वो मुनासिब और वीआईपी रेट है, अच्छा रेट है। आपके साथ रेट भी शेयर करूँगा इस वीडियो में। और माशाल्लाह बाकी मेरे भाई जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना बकरे, और बकरों में कमी नहीं है। सारे बकरे एक दूसरे से ज़्यादा अच्छे हैं और हैं भी टोटल 30। मुख्तसर सी वीडियो है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। और अगर चैनल पे मेरे दोस्त जो पहली बार आए हैं, नए आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल के बटन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मज़ेदार वीडियो का लुत्फ़ उठा सकें और ख़ासकर आप अपनी मर्ज़ी के जानवर परचेज़ कर सकें हमसे। और लेकिन आप मेरे पास दूसरी बात यह है कि मेरे पास बछड़े भी होते हैं कुर्बानी के लिए, और अगर आपने गाय भैंस दूध के लिए ख़रीदनी है वो भी मिल जाएगी। बाकी मैं दिखाता हूँ आपको माशाल्लाह बकरे ये देख लिया आपने, भारी वेट वाले हैं। बाकी मैं दिखाता हूँ आपको बैक कैमरे से देख के आप इंशाल्लाह वीडियो को एंजॉय करें तो आप देखेंगे माशाल्लाह जो रेट है मेरा वो बहुत मुनासिब है। ठीक है, आप बैक कैमरे से दिखाता हूँ। बैक कैमरे से अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। माशाल्लाह मेरे भाई ये देख सकते हैं बकरे ज़बरदस्त हैं, चरांद के लिए बाहर निकले हुए हैं। और ये बकरे कुछ सींगों में हैं, कुछ बग़ैर सींगों में हैं। बहरहाल खूबसूरत ज़्यादा है माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप, सारे बकरे एक दूसरे से बढ़ के हैं। रेट मैं आपको मुनासिब देता हूँ। अच्छा ना भैया, ये भी है कि इससे बड़े और इससे छोटे हर क्वालिटी मेरे पास है, लेकिन ये भी भारी हैं। देखें आप, वेट इनका बहुत ज़्यादा है, 80 kg इनका वेट है जिंदे का, लेकिन हैं भी खूबसूरत। ये आप देख सकते हैं, आपको पता चलेगा। जो मेरे दोस्त शौकीन हैं उनको तो पता चल जाता है कि ये वाकई इतना है, भारी हैं कि नहीं है। लेकिन दूसरी बात आपको ये बताऊं मेरे भाई, अगर आप बकरे ऑनलाइन परचेज़ करते हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, आपको मिल जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यही है कि आप आके यहाँ देखें और देखने के बाद आप अपनी मर्ज़ी के ख़रीदें। क्योंकि कोई आपको जानवर अच्छा नहीं लगता, पसंद नहीं आता, तो आप उनको रिजेक्ट भी कर सकते हैं और आप दूसरा उसके बदले भी ले सकते हैं। लेकिन हम अगर आपको कार्गो भेजेंगे तो वो भी इंशाअल्लाह आपकी पसंद के जानवर होंगे। बेस्ट बात यही है कि आप फ़र्ज़ करो आप आते हैं हमसे ये बकरे ख़रीदने के लिए, तो इससे अच्छे वाले आपको महंगे वाले पसंद आ जाते हैं या इससे छोटे वाले आपको थोड़ा वो पसंद आ जाते हैं। तो आने का फ़ायदा यही होता है कि इंसान को अपनी मर्ज़ी के जानवर मिलते हैं चुन चुन के, जो आगे आप जिस तरह की माहौल होता है यानी कि सेल करने का, तो ये हमारे बकरे कैसे वहाँ सेल होते हैं तो वैसे बकरे आप यहाँ से उठा सकते हैं। बाकी ये है कि बकरियाँ हर नस्ल की मेरे पास हैं। ब्रीडिंग के लिए अगर आपने फार्म बनाना है, फार्मिंग के लिए, तो हर नस्ल की बकरियाँ, टेडी, मक्खी चीनी, बीतल, अबलग और प्योर राजनपुरी, हर क्वालिटी वाली बकरी भी मेरे पास है। जो दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं मैं बार बार उनको कहता हूँ कि मेरे भाई फार्मिंग से आप फार्मिंग करें, लेकिन फार्मिंग का जो तरीक़ाकार है अल्हम्दुलिल्लाह वो होना चाहिए आपको। फिर आप फार्मिंग करें तो कामयाब इंशाअल्लाह फार्मर बनोगे। वो कैसे, वो आपने हमारे साथ रब्ता करना है। जहाँ से भी ख़रीदें बकरियाँ परचेज़ करें वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन हमारे साथ आप रब्ता करें, इंशाअल्लाह आपको अच्छा मशवरा भी देंगे, कामयाब फार्मर बनोगे। लेकिन आप जो 10-12 हज़ार वाली बकरी फेसबुक पे जैसे लड़के लगाते हैं ना छोटी बकरियाँ, तो 10-12 हज़ार रुपये की आप ख़रीद लेते हैं, कहते हैं कि यार ये राजनपुरी है। वो वाइट ज़रूर होती है, राजनपुरी नहीं होती।
لیکن آپ 10-12 ہزار والی بکری سے فارمنگ نہیں کر سکتے. آپ 10 بکریاں خریدنے سے بہتر ہے کہ ایک بکری خرید لیں, اچھی خرید لیں, 2 خرید لیں, اچھی خرید لیں, پھر آپ فارمنگ شروع کر دیں تو انشاءاللہ کامیابی ہوگی. اور اپنا جو ایریا ہے وہ مجھے بتانا, میں پھر آپ کو بتاؤں گا. جو پٹھے لیتے ہیں ان کو بھی بتاؤں گا کہ آپ پٹھے لیں یا بڑی بکریاں لیں, یا تو آپ جو ہے نا فلاں بکریاں فلاں نسل پالیں. تو آپ کو پورا گائیڈ کریں گے میرے بھائی. باقی کامیابی اللہ پاک دینے والا ہوتا ہے. ہمارا تو صرف یہی ہوتا ہے تعاون, جو ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ پوری ہیلپ کریں گے. جو ہمیں پتہ ہے انشاءاللہ آپ کے ساتھ وہ شیئر کریں گے تو اللہ پاک کامیابی دے گا. ٹھیک ہے. باقی یہ بکرے ہیں, یہ میں نے آپ کو دکھا دیے ہیں. ویڈیو آپ نے اینڈ تک دیکھنا, ویڈیو کو سکپ مت کیا کریں. اور چینل پہ جو میرے بھائی, پھر بھی یہی کہوں گا کہ چینل پہ جو نئے آئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں. اب سیزن آ گیا ہے, میں آپ کو انشاءاللہ ہر روز کی اسی طرح کی ویڈیو دکھاؤں گا. ویسے بھی میری ہر روز کی ویڈیو ایک آتی ہے. ٹھیک ہے. باقی یہ آپ نے دیکھ لیے ہیں. تو ان کا جو ریٹ ہے مناسب وہ میں کرتا ہوں آپ کے ساتھ شیئر. ان کا 65,000 کے حساب سے ریٹ ہے. 65,000 کے پٹھے میں آپ کو مل جائیں گے. بکرے بھاری ہیں, بڑے بکرے ہیں, دیکھیں آپ, خوبصورت اور زبردست بکرے ہیں. ان کا ریٹ ہے 65,000 روپے پٹھے کے حساب سے. جو بھی بھائی خریدنا چاہے جلدی ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. رابطہ نمبر میرے اسکرین کے اوپر موجود ہے. انشاءاللہ آپ کو اسی طرح کی ڈیلی ویڈیو بھی دکھائیں گے. اور اگر آپ کو کارگو کے لیے چاہیے, جو آپ خود آنا چاہتے ہیں, تو لوکیشن میں نے بتا دی ہے, پھر بھی بتا دیتا ہوں. بسملہ گوڈ فارم, بائی پاس چوک, جمپور روڈ, ڈیرا غازی خان, چنگی نمبر 5 کے نام سے سٹاپ مشہور ہے. ٹھیک ہے میرے بھائی. اور یہ بھی دیکھ لیں, اور انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں اس سے بھی اچھے دکھائیں گے. السلام علیکم, جزاک اللہ.